नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश कर रहा हूँ डायलेक्स डीएक्स कफ सिरप का रिव्यू। डायलेक्स डीएक्स कफ सिरप डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। डायलेक्स डीएक्स कफ सिरप ड्राई कफ और एलर्जी के सिम्टम्स से राहत देने की बेहतरीन दवा है। एलर्जी सिम्टम्स जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जिक है, एंटी टसिव है। डायलेक्स डी एक कप सिर्फ 100 ml की प्लास्टिक बोतल में आता है। इजी टू यूज और इजी टू ट्रैवल है। फुटने की कोई रिस्क नहीं। ये लोगो देखिए, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज का डायलेक्स डीएक्स कप सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है, इसकी कीमत है सिर्फ 84 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। डायलेक्स डीएक्स कप सिरप में है डेक्स्ट्रोमिथार्फर और क्लोरफेनेरामिन मैलेट। डेक्स्ट्रोमिथार्फर ड्राई कप का सही इलाज करता है, अचूक इलाज करता है। सीपीएम एलर्जिक सिम्टम्स से राहत देता है। सीपीएम मतलब क्लोरफेनेरामिन मैलेट, ये बेस्ट एंटी एलर्जिक है। रनी नोज, वाटर आइज और स्नीजिंग का सही इलाज करता है। डेक्स्ट्रोमिथार्फन बेस्ट कप सप्रेसेंट है। साइड इफेक्ट्स है स्टमक अपसेट, ड्राउजीनेस। डायगलेस डीएक्स कप सिरप का फ्लेवर डिलीशियस पाइनएप्पल और रास्पबेरी का है, जो सभी बच्चों को पसंद है, बड़ों को भी पसंद है। सिरप टेस्टी है, इसे बच्चों से दूर रखिएगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल खत्म कर सकते हैं। इसकी मात्रा डॉक्टर तय करेगा, क्योंकि वजन और आयु के हिसाब से डॉक्टर डोज तय करता है। जनरली बड़ों में 5 ml दिन में से 4 बार, 6 साल के ऊपर के बच्चों को 2.5 ml 4 बार और 2 से 6 साल तक 1/4 चम्मच 4 बार दे सकते हैं। ये शेड्यूल एज ड्रग है, इसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदे। सब एक्सपर्ट डॉक्टर की ये पसंद है। ये सेफ है, इफेक्टिव है, सस्ता भी है। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो थोड़ा बहुत पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।